हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो दोस्तों, आज हमारे यहाँ हुई है बारिश, तो बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। मैं आपको दिखाऊंगी। तो मैं ऊपर चलती हूँ आपको दिखाने के लिए। और मैं नहा ली हूँ, नहा के आ चुकी हूँ। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ कि आज हमारे यहाँ बारिश हुई है, तो बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। ऊपर चलते हैं, छत पे चलते हैं। ये मेरी भतीजी है, ये खूब टहल रही है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। देखिए, कल आई थी और कितना सुहाना मौसम हो रहा है, देखो। और देखो, खेत भी दिखते हैं हमारे यहाँ से। बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे जब हरियाली होती है। देख सकते हैं आप। तो चलिए चलते हैं। रात को बहुत सामान भीग गया हमारा, सो रहे थे तभी बारिश आ गई थी। पता भी नहीं चला हमको, तो सुबह उठकर पता चला कि आज बारिश हुई है। तो देखो, हाय, ये बाबू है मेरा बेटा, सब्सक्राइब करना। और देखो ये। तो दोस्तों, मैं नीचे आ चुकी हूँ और ये हमारे घर के सामने का नज़ारा है। हमारे घर के सामने खेत हैं। तो देखिए, ये बच्चे खेल रहे हैं, आगे जा रहे हैं और सुबह का मौसम है। तो देखिए, बहुत अच्छा लग रहा है मौसम। और सामने खेत भी हैं। और ये हमारा ई रिक्शा है। तो बहुत अच्छा मौसम हो रहा था। सुबह सुबह हवा चल रही थी ठंडी ठंडी। मुझे तो ठंड लग गई ठंडी लगने लगी मुझे तो। और बहुत सुहाना मौसम हो रहा था। तो मैं जग के देखा तो भाई बारिश हो चुकी थी, पानी पानी था। अभी तो सूख गया है पानी। यहाँ पे इस खंजरे पे भी पानी था। तो दोस्तों, मैंने सारा नज़ारा दिखा दिया है। तो ये देखो, यहाँ पे नहाने की तैयारी हो रही है। ये मेरी दीदी की लड़की है, इसके मोटे मोटे गाल हैं। और ये मेरी भतीजी है, ये भी अब नहाने के लिए कपड़े निकाल रही है। और मैं नहा चुकी हूँ। तो चलिए कुछ काम करते हैं आप, ठीक है? तो दोस्तों देखिए, ये हमारे घर पे आ चुके हैं सुबह सुबह। ये पहाड़ी होते हैं जो, और इसका नाम है रानी। ये आवारा है वैसे तो, पर यहीं पे खेतों में घूमती रहती है। तो ये घर पे भी आ जाती है। तो देखो, और इसको ये मतलब मारती नहीं है। इसको रोटी खिला दो, कुछ भी खिला दो, खा लेती है। तो ऐसे ही घर पे आ जाती है। तो इसको मैं खूब खिला लेती हूँ, कोई मतलब दिक्कत नहीं होती, कोई मारती नहीं है, कुछ नहीं है। और देखो, मैं इसको रोटी खिला दूँगी अब। और मैंने रोटी खिला दी, और इसको खिलाने का भी मन होता है तो खिला भी लेती हूँ। और अब कभी भी आ जाती है, कुछ भी इसका वो नहीं है, टाइम टेबल, कभी भी आ जाती है। ये खेतों में घूमती रहती है। तो देखिए, मैं इसको खिला रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना। तो बाय बाय।